हेलो एवरीवन। मैं शाहिदुर रहमान और आप देख रहे हो ऐसा एडवाइस। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि एक डेड हार्ड डिस्क को कैसे हम रिपेयर करेंगे। मेरे पास एक हार्ड डिस्क है। ये सीगेट का एक हार्ड डिस्क है। ये हार्ड डिस्क डेड है, तो हम इसको देखेंगे कि ये हार्ड डिस्क का प्रॉब्लम क्या है। दोस्तों, आप देख सकते हो, ये इसका लॉजिक बोर्ड है। इसके अंदर 3 आईसी है। एक मोटर कंट्रोल आईसी, एक सीपीयू और एक रोम। इसके अलावा छोटे छोटे बहुत सारे कंपोनेंट हैं। कुछ डायोड लगा हुआ है। ये जो सारे आप देख रहे हो, ये सब डायोड है। कुछ छोटे छोटे कैपेसिटर हैं और कुछ रेजिस्टेंस भी लगा हुआ है इसके। तो ये सारे छोटे छोटे कंपोनेंट, अगर कोई भी एक कंपोनेंट फॉल्ट हो गया तो आपका हार्ड डिस्क डेड हो सकता है। तो चलिए हम पहले इसको हॉट टेस्ट करेंगे। इसको पावर दे के कंपोनेंट चेक करेंगे कि वोल्टेज आ रहा है कि नहीं आ रहा है। इसके लिए पहले हम इसको पावर कनेक्टर कनेक्ट कर देता हूँ। तो मल्टीमीटर को 20 वोल्ट डीसी में आप सेलेक्ट कीजिए। अब मेरे पास एक रेड और एक ब्लैक प्लग है। ब्लैक प्लग को आप ग्राउंड में लगाइए और रेड प्लग को आप यहाँ पे आप देखो कि वोल्टेज कितना आ रहा है। 12 वोल्ट, यहाँ से 5 वोल्ट। मतलब कि ये जो रेड वाला वायर है, यहाँ से 5 वोल्ट, और ये जो येलो वाला वायर है, यहाँ से 12 वोल्ट आ रहा है। और जो ब्लैक अब दो दो वायर आप देख रहे हो, यहाँ से ये 2 वायर ग्राउंड है। ये चेक कर लेता हूँ। 12 वोल्ट, 5 वोल्ट, ये 12 वोल्ट, 5, 5, 0.50। ये नहीं हो सकता, ये फॉल्ट लग रहा है। चलिए इसको देख लेता हूँ। 3.27, ये भी फॉल्ट लग रहा है। चलिए, पहले मैंने देखा कि ये जो कैपेसिटर है छोटा सा, यहाँ पे कोई वोल्टेज शो नहीं कर रहा है। उसके बाद जो सारे कंपोनेंट है, तो सारे कंपोनेंट में कुछ कुछ कंपोनेंट में वोल्टेज नहीं दिखा रहा है। ये कंपोनेंट में वोल्टेज दिखा रहा है, ये जो कंपोनेंट है ये नहीं दिखा रहा है। मतलब कि ये हो सकता है कि ये जो कैपेसिटर है, ये कैपेसिटर फॉल्टी होने के कारण यहाँ पे वोल्टेज नहीं आ रहा है। तो चलिए हम इसको, ये जो पावर कनेक्टर है इसको डिस्कनेक्ट कर देते हैं। फिर इसका ये जो आपने कैपेसिटर देखा, ये शॉर्ट है कि नहीं, ये हम चेक करते हैं। तो आपका मल्टीमीटर क्वांटिटी रेंज में सिलेक्ट कीजिए। ये जो क्वांटिटी रेंज है, फिर ये कैपेसिटर को हम चेक करेंगे। आप देख रहे, सुन सकते हो कि बीप साउंड आ रहा है। दो साइड से भी, दो साइड से बीप साउंड आ रहा है, मतलब कि ये जो छोटा कंपोनेंट है ये शॉर्ट है। और ये शॉर्ट होने के कारण ये भी शॉर्ट दिखा रहा है। तो हो सकता है ये शॉर्ट है, ये शॉर्ट नहीं भी हो सकता है। तो पहले हम क्या करेंगे, इसको निकालेंगे, रिप्लेस करेंगे, फिर ये चेक करेंगे। अगर ये सही सही होगा तो ठीक है। अगर ये भी शॉर्ट दिखाएगा तो इसको हम निकालेंगे, फिर चेक करेंगे, फिर हम इसको रिप्लेस करेंगे। मुझे लगता है कि ये शॉर्ट नहीं है, इसके कारण ये शॉर्ट दिखा रहा है। तो दोस्तों,
ये कैपेसिटर चेंज करने के बाद आपका हार्ड डिस्क 100% ओके हो जाएगा। बस आज इतना ही। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट लाइक ज़रूर कीजिए। थैंक यू।